हाथी बनाते हैं। तैयार? दिस इज द मोल्ड। इसको भरा जाए। मेक श्योर इट गोज इनसाइड। मामला रिसाइकिल हो रहा है। हाथी बन रहा है कागज से, वेस्ट पेपर से कई डिजाइन की चीजें बन रही हैं। जैसे रसगुल्ला बनाते हैं ना, रसगुल्ला जैसे बनाते हैं वैसे बना रहे हैं। यस मोगू, लुक आई कैन डू थिंग्स ऑफ आर्ट एंड क्राफ्ट ऑल्सो। तो मोल्ड को अपन खोल देते हैं। आई थिंक फिनिशिंग यू डू। क्या बात है भाई, हाथी लग रहा है यार, ऐसा मत बोलो यार। वाह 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 वाह, thrilled यार। This elephant we made at Alia Resort out of recycled paper. Thank you so very much for teaching me how to do this.